बहुत ही सुंदर चीज़ मैं दिखाता हूँ। बहुत ही कम लोगों ने देखा होगा बया बुनकर का पक्षी का घोंसला। ये देखो, बहुत ही इनक्रेडिबल तरीके से ये बुनते हैं पक्षी। गर्मियों में इनका टाइम आता है उसी टाइम पे, और मोस्टली ये बबूल वगैरह के पेड़ पे, कांटे वाले पेड़ पे मिलेगा। एक वहाँ पर भी है, खेत वाले एरिया में, जंगल के एरिया में ही ये मिलता है। बहुत ही बढ़िया इनक्रेडिबल पक्षी।